कविता चौधरी, टीजीटी साइंस टीचर फ्रॉम सेंट जोसेफ पब्लिक स्कूल टॉम। चिल्ड्रन, इन अ प्रीवियस वीडियो वी स्टार्टेड डिस्कशन ऑन थर्मामीटर एंड इट्स टाइप्स एंड वी हैड डिटेल्ड स्टडी अबाउट क्लिनिकल थर्मामीटर। द थर्मामीटर विच इज यूज टू चेक द टेम्परेचर ऑफ ह्यूमन बॉडी इन क्लिनिक्स बाय और हॉस्पिटल्स बाय नर्सेज एंड डॉक्टर्स, दैट इज कॉल्ड एज क्लिनिकल थर्मामीटर। Now, if you are naughty enough and you want to check the temperature of milk, hot milk at your home using this clinical thermometer, will that be a wise idea? No, that won't be a wise idea enough, right? Because clinical thermometer is made in such a way that it can be only used to check the temperature of human bodies. Then what we can do, what instrument we can use to check the temperature of other objects, हम किसी और object का temperature check कैसे कर सकते हैं? For that purpose, we have the second type of thermometer which is called as laboratory thermometer. This laboratory thermometer is generally used in the laboratories or in the schools, in the labs to check the temperature of other objects. कॉमन ऑब्जेक्ट जो हैं उनका टेम्परेचर चेक करने के लिए लेबोरेटरी थर्मामीटर को जनरली यूज करते हैं। लेट्स टॉक अबाउट द स्ट्रक्चर, इसकी स्ट्रक्चर की बात करते हैं एंड फिर विद दैट वी कैन हैव अ कंपैरिजन, कंपैरेटिव स्टडी आल्सो ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ क्लिनिकल थर्मामीटर एंड लेबोरेटरी थर्मामीटर। इन अ क्लिनिकल थर्मामीटर द आउटर मोस्ट बॉडी दैट इज मेड अप ऑफ द ग्लास, व्हाट इज कॉल्ड अ ग्लास ट्यूब। सेम थिंग इज फाउंड इन द लेबोरेटरी थर्मामीटर। The outermost body is the glass tube, is made up of the glass. Now, as in the laboratory clinical thermometer, at the one end there was a bulb-like structure present, which is called thermometer bulb. Same thermometer bulb is found in the laboratory thermometer also. In both these thermometer bulbs, the common liquid, the common fluid which is present, that is the mercury. And why we use the mercury in these thermometers? Because of specific properties of mercury, that mercury can evenly spread, बहुत अच्छे से spread होता है, it expands on heating very well, which is expand हो जाता है, and for because of these properties, we use the mercury only in these thermometers. Now, as in the center portion, middle portion, there is a narrow tube-like structure present, which is called as capillary tube. So the same capillary tube is present in the laboratory thermometer also. Now comes about the differences. अब हम differences की बात करते हैं। In the clinical thermometer, you could see a constriction or kink is present, right? Which prevents the back flow of mercury in the thermometer bulb while reading the temperature. जब हम temperature read करते हैं तो mercury के back flow को prevent करता है। But this kind of constriction or kink is not present in the laboratory thermometers. Laboratory thermometer में kink present नहीं रहता। The clinical thermometer, it had the wide range from the 35 degrees Celsius to 42 degrees Celsius. But the range of temperature in the laboratory thermometer, it starts from minus 10 degrees Celsius and extends to 110 degrees Celsius. That means any object which has temperature in between 0 to 100 degrees Celsius can be easily checked by using this laboratory thermometer. इसको यूज करके हम किसी भी बॉडी का टेम्परेचर जो रेंज करता हो 0 से लेके 100 तक का सेफली वहाँ पे इसको हम यूज कर सकते हैं, एज इट इज हैविंग द रेंज फ्रॉम माइनस 10 डिग्री सेल्सियस टू 110 डिग्री सेल्सियस। This there is a difference in the size also. The clinical thermometer is small in size, whereas the laboratory thermometer is large. काफी elongated होता है, लंबा होता है size के अंदर. Let's talk after discussion on the structure of the clinical and the laboratory thermometer. Let's talk about the reading a thermometer. How the laboratory thermometer is being used? How we check the temperature? हम इसकी reading कैसे check करते हैं? And for that, we can talk about, we can discuss that thing in form of an activity. एक simple activity के form में बात करते हैं इसको. For that purpose, assume I am having a small beaker here, right? मेरे पास एक beaker present है. And that beaker, I poured normal tap water. मैंने इसमें normal tap water को pour कर दिया है. Now, how to use the laboratory thermometer? Generally, we can use a stand inside में.
स्टैंड बने होते हैं लेबोरेटरीज के अंदर, वी कैन यूज दो स्टैंड्स जिसमें यहाँ पे एक अलग से सपोर्ट प्रेजेंट रहेगा। यहाँ पे हमने इंसर्ट कर दिया लेबोरेटरी थर्मामीटर को और सिंपली वी कैन होल्ड इट विद अ हैंड ऑल्सो फ्रॉम द टॉप, हमें टॉप से लेबोरेटरी थर्मामीटर को होल्ड भी कर सकते हैं। व्हाइल डूइंग सो वी नीड टू टेक केयर दैट द बल्ब ऑफ लेबोरेटरी थर्मामीटर शुड बी सराउंडेड विद दिस लिक्विड, ये पूरा इस लिक्विड में इमर्स रहना चाहिए, लिक्विड सराउंडेड रहना चाहिए। एंड इट शुडंट टच द बाउंड्रीज ऑफ द बीकर, ये किसी भी कंटेनर के बाउंड्रीज को टच ना करे, दैट वी नीड टू टेक केयर, इतना हमें ध्यान रखना है। आफ्टर सम टाइम इट इज अ टैप वाटर एंड वेल चेकिंग रीडिंग ऑफ दिस टैप वाटर वॉट विल सी अगेन वी नीड टू चेक वेदर द थर्मामीटर इज हैविंग द प्रॉपर रेंज और नॉट। हमें इसको प्रॉपरली जर्नलिस्ट को भी जज करने की रिक्वायरमेंट होती नहीं है बिकॉज इट डजंट हैज एनी किंक, इसमें कोई कॉन्स्ट्रिक्शन प्रेजेंट ही नहीं है। तो जैसे इसको बाहर निकालते हैं किसी ऑब्जेक्ट से तो अपने आप इसमें मर्करी का लेवल डाउन हो जाता है। तो हम देख लेंगे कि ओके जैसे हमने टैप वाटर के अंदर रखा, वॉट एवर द टेम्परेचर ऑफ टैप वाटर उसके अकॉर्डिंग मर्करी का लेवल इसमें राइज होगा। एंड मर्करी का बताया था व्हाट इज द कलर ऑफ मर्करी, मर्करी इज ऑफ सिल्वरी ग्रे कलर विच इज इजीली विजिबल इन दिस कैपिलरी ट्यूब, वो इस कैपिलरी ट्यूब में इजीली हमें दिखाई दे जाता है। सो बाय चेकिंग दैट लेवल ऑफ मर्करी इन दिस कैपिलरी ट्यूब वी कैन गेट टू नो व्हाट इज द टेम्परेचर ऑफ दिस टैप वाटर। अब हमें वी नीड टू मेक श्योर दैट इट शो द डिफरेंसेस इन द टेम्परेचर ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, अलग अलग ऑब्जेक्ट्स का ये अलग अलग टेम्परेचर शो करता है। फॉर दैट पर्पज वी कैन सिंपली पुट दिस बीकर ऑन अ फ्लेम, हमने इसको बर्नर के ऊपर रख दिया। आफ्टर सम टाइम व्हेन द वाटर बिकम्स वार्म इनफ, जब थोड़ा गर्म हो जाता है, ल्यूक वार्म हो जाता है, दैट टाइम अगेन वी कैन चेक द टेम्परेचर इन दिस थर्मामीटर। वॉट विल हैपन दैट दिस टाइम बिकॉज दैट वाटर इट हैज बिकम वार्म, जब वो वाटर गर्म हो चुका है, सो बिकॉज ऑफ दैट वार्म द मर्करी इन दिस बल्ब दैट विल स्टार्ट एक्सपेंडिंग, ये मर्करी धीरे धीरे एक्सपेंड होना स्टार्ट हो जाएगी एंड इट विल स्टार्ट राइजिंग इन द अपवर डायरेक्शन, ये ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रही है। एंड अज्यूम वाटर का टेम्परेचर अगर गर्म करने के बाद इट रीचेज अराउंड 60 डिग्री सेल्सियस 70 डिग्री सेल्सियस, तो उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर जाके मर्करी का लेवल स्टॉप हो जाता है। सो बाई चेकिंग दिस दिस सिंपल एक्टिविटी वी कैन गेट टू नो कि जब नॉर्मल टैप वाटर यूज़ किया था तो वॉट वॉज द टेम्परेचर ऑफ द नॉर्मल टैप वाटर, बट वेन द सेम वाटर वॉज वार्म्ड अप, जब उसको हमने वार्म अप कर लिया अच्छे से, तो उसके बाद मर्करी का लेवल राइज होता है और वो डिफरेंट टेम्परेचर शो करेगा। एज द ह्यूमन बॉडीज मैक्सिमम टेम्परेचर कैन बी 42 डिग्री सेल्सियस ओनली, ये उससे एक्सटेंड नहीं हो सकता, बट यूजिंग द लेबोरेटरी थर्मामीटर वी कैन चेक द टेम्परेचर विच कैन एक्सटेंड टिल 110 डिग्री सेल्सियस, दैट इज वेरी हाई टेम्परेचर, बहुत हाई टेम्परेचर होता है बिकॉज ऑन 100 डिग्री सेल्सियस वाटर स्टार्ट बॉइलिंग, पानी पूरी तरीके से उबलना स्टार्ट हो जाता है 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। तो वी कैन इमेजिन कि कितने गर्म चीज़ों पर अच्छे से चेक कर सकता है। एंड 0 डिग्री सेल्सियस पे, 0 डिग्री सेल्सियस द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर, आइस का फॉर्मेशन हो जाता है 0 डिग्री सेल्सियस के ऊपर, तो ये 0 से भी नीचे -10 मतलब काफ़ी चिल्ड टेम्परेचर भी इजीली कैन बी चेक बाय यूजिंग दी लेबोरेटरी थर्मामीटर। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द प्रिकॉशंस, क्या क्या प्रिकॉशंस हमें रखने चाहिए व्हेन वी आर यूजिंग द लेबोरेटरी थर्मामीटर। द फर्स्ट वन वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट इट शुड ऑलवेज बी कैप्ट इन द अपराइट डायरेक्शन, इसको हमेशा स्ट्रेट सीधा रख के ही यूज करते हैं। इट शुड नेवर बी टिल्टेड व्हाइल यूजिंग, जब इसको हम यूज करेंगे तो इस स्लैंटिंग कंडीशन में या टिल्टेड कंडीशंस में नहीं होना चाहिए, इट शुड ऑलवेज बी अपराइट, बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए। द सेकेंड प्रिकॉशन इज नीड टू टेक केयर दैट द बल्ब ऑफ द थर्मामीटर इज नॉट टचिंग एनी बाउंड्री ऑफ द ऑब्जेक्ट, ये किसी भी बाउंड्री को टच नहीं करेगा। Because if it touches the boundary of the container, then it will give the reading of the outermost atmosphere also. Because this bulb, this container, this vessel, beaker, it is in the contact of atmosphere, right? तो atmosphere की reading भी देना वहाँ पे start कर देगा, तो temperature में थोड़ा सा fluctuation आ जाता है वहाँ पे। Next thing is whenever we are checking the reading, जब हमें reading check करनी है thermometer के अंदर, so in the clinical thermometer we always keep out the thermometer from the mouth to check its reading.
but that is not being done while using the laboratory thermometer. Its reading is always checked when it is in the contact of the object whose temperature we are going to measure. जिस चीज़ का हम टेम्परेचर चेक करने वाले हैं उसके कॉन्टेक्ट में रहे तब ही रीडिंग चेक हो सकती है. Assume it is in the hot water which shows the reading of 60 degree Celsius and if I take it out from that water, मैं इसको पानी से बाहर निकाल लिया तो बाहर निकालते ही क्या होगा, बाहर का टेम्परेचर इतना हाई नहीं है, 60 डिग्री सेल्सियस नहीं है, तो इन दैट केस दैट मर्करी विल स्टार्ट गेटिंग कूल, वो धीरे कूल होना स्टार्ट हो जाएगी एंड द लेवल ऑफ मर्करी विल फॉल डाउन, वो थोड़ा डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा. सो वेन एवर वी नीड टू मेजर द टेम्परेचर ऑफ एनी ऑब्जेक्ट बाई यूजिंग द लेबोरेटरी थर्मामीटर इट शुड ऑलवेज बी कैप्ट इन द ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट के अंदर ही रहना चाहिए. एंड अगेन वेन वी चेक द रीडिंग द लेवल ऑफ मर्करी इट शुड बी अलॉन्ग द लाइन ऑफ साइट, जो हमारे आई का विजन है उसके अलॉन्ग हमें चेक करना है टेम्परेचर. सो दीज ऑल आर द प्रिकॉशंस विच कैन बी यूज विच शुड बी यूज वाइल यूजिंग द लेबोरेटरी थर्मामीटर. There are two more kinds of thermometers which are used. The first one is maximum and minimum thermometer. This maximum and minimum thermometer is generally used to check the temperature, to record the temperature of the atmosphere in winter season. And the fourth kind of thermometer which can be used, that is the digital thermometer. These kind of thermometers are called as digital thermometers. What is the use of, what is the importance of using these digital thermometers? As we discussed earlier, the clinical thermometer has mercury inside it and that mercury is very poisonous, वो काफ़ी poisonous होती है. So using this digital thermometer saves us from that accidental conditions जो mercury के साथ हो सकती हैं, which can be poisonous, जो हमारे lethal cause हो सकती है, because this digital thermometer it doesn't have any sort of mercury, इसमें mercury present नहीं रहती. So we have discussed in today's video four types of thermometers. We have discussed about the clinical thermometer, we have discussed about the laboratory thermometer, the third type of thermometer, that is the maximum and minimum thermometer, and fourth type is the digital thermometer, which is mostly we are using the digital thermometer nowadays to check the temperature of human bodies. That's all for today's video. Till then, thanks for watching.